भैया भैया कुछ दे दो भैया, बहुत भूख लग रही है भैया। भैया भूख लगी है भैया, भैया दे दो भैया, भैया बहुत भूख लगी है भैया। हेलो, कहाँ रह गया है तू? कब से वेट कर रहा हूँ तेरा, रुक। ठीक है जल्दी आ। अरे यार इतना टाइम नहीं है अपने पास। हाँ हाँ मैं इधर ही रुका हूँ, जल्दी आना। भैया दे दो भैया, भैया बहुत भूख लगी है भैया। तू रुक भैया। साले भिखारी, तूने मुझे छुआ कैसे? मेरे सारे कपड़े गंदे कर दिए। भैया दो दिन से कुछ खाया नहीं है भैया, बहुत भूख लगी है भैया। भूख लगी है? तुम जैसे गरीबों की औकात नहीं है जो करण मल्होत्रा को हाथ भी लगाए। भाई खड़े हो जाओ। भैया आप इस गरीब को क्यों मार रहे हो? तुझे नहीं पता क्यों मार रहा हूं? इस गरीब ने मेरे कोट को टच किया, करण मल्होत्रा के कोट को टच किया। जानता है कितनी कीमत है इस कोट की? 10,000। दोनों यहीं बिक जाओगे अभी खड़े खड़े। साले जुबान लड़ाता है, करण मल्होत्रा से जुबान लड़ाता है। अभी रुक। सालो जेल की हवा काटोगे ना तब तुम्हारी अकल ठिकाने आएगी। नहीं भैया, नहीं भैया, मैं इसकी तरफ से माफी मांगता हूँ। मैं आपके पैर पकड़ता हूँ भैया। नहीं भैया, भैया माफ कर दीजिए भैया। खड़ा हो, इस बार साले छोड़ रहा हूँ, आगे से ध्यान रखना। चलो निकलो यहाँ से। ओए सुनो, इधर आओ। जी भैया। खड़े रहो यहीं। तुम दोनों ने मेरा काफी टाइम बर्बाद कर दिया है। जब तक मेरा दोस्त नहीं आता मेरी गाड़ी साफ करो। लो गोटियां खेलूंगा साले। साहब सही नहीं कर रहे हो आप। साहब कुछ गड़बड़ी लग रही है, चलो चलकर देखते हैं। चलो
तुम जैसे भिखारियों ने हमारे देश में गंदगी फैला कर रखी हुई है। साले नाली के कीड़े आ जाते हैं साले भीख मांगने, गरीब की औलाद। सर आप सर यहाँ कैसे, क्या हुआ सर? ये साले नाली के कीड़े मुझसे जुमान लड़ा रहे हैं, बहस कर रहे हैं मुझसे। इंस्पेक्टर अभी के अभी दोनों अंदर जाने चाहिए। बे चूहे सालो, तुम्हें पता नहीं कितने बड़े आदमी से जुबान लड़ा रहे तुम। इतना मारूंगा तुम्हारा पिछवाड़ा लाल कर दूंगा। साहब हमारी गलती नहीं है, हमें जाने दीजिए साहब। मैं मादरचोद कहता हूँ गलती नहीं है, इतने बड़े आदमी से जुबान लड़ा रहे तुम, चलो यहाँ से। नहीं इंस्पेक्टर ऐसा नहीं, मेरी बेइज्जती की है इन्होंने, विधायक के बेटे की। अभी के अभी इन दोनों का चालान होना चाहिए, इन्हें भी तो पता लगे कि विधायक के बेटे की पावर क्या होती है। जेल की हवा चखाओ इन्हें। क्या करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इन दोनों को अंदर करूं या छोड़ दूं। लेकिन विधायक का बेटा तो मेरे काम आता रहेगा, ये साले गरीब किस काम के, अंदर डाल ही देता हूं। इंस्पेक्टर इतना क्या सोच रहे हो, ले जाओ इन्हें, वरना ये वर्दी अभी खतरे में आ जाएगी। चलो चलो बे, चलो सालो, अब जेल की हवा खाना। चलो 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 जल्दी। भाई क्या हुआ, इतनी भीड़ क्यों लग रही थी यहाँ? अरे यार दो भिखारी आकर मुझसे पैसे मांगने लगे, और तो और मुझे टच भी कर दिया, करा दिया सालों को अंदर। क्या यार करण कब सुधरेगा तू भी इतनी सी बात पर, वो पैसे ही तो मांग रहा था, दे देता। अरे यार ये नाली के कीड़े हैं, ये साले सड़क पर चलते हुए अच्छे नहीं लगते, ये साले जेल के अंदर ही अच्छे लगेंगे। हमारे देश में गंदगी फैला कर रखी हुई है इन्होंने। भाई इन गरीबों की बद्दुआ तेरे को लग गई ना, तू ठीक नहीं रह पाएगा। क्या बद्दुआ, मुझे किसी की बद्दुआ नहीं लग सकती। एक मिनट में सारे पैसे पानी की तरह बहा दूंगा, कोई भी बद्दुआ दूर से दूर ही भाग जाएगी। करण भगवान से डर। भगवान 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 कुछ नहीं होता, सबसे बड़ा भगवान पैसा है, और मेरे पास बहुत पैसा है। ये सारे पैसे मनीष डीलर को दे देना, और ये कुछ बचे कुचे इंस्पेक्टर को पकड़ा देना। हेलो सर, आपके बेटे का एक्सीडेंट हो गया है। क्या? मैं अभी आ रहा हूं। डॉक्टर साहब कैसा है मेरा बच्चा? आपके बेटे की हालत बहुत ज्यादा सीरियस है, अभी हम कुछ भी नहीं कह सकते। डॉक्टर साहब प्लीज मेरे बच्चों को बचा लीजिए, मैं अपनी सारी दौलत तुम्हारे नाम कर दूं। मेरे पास कुछ पैसा है डॉक्टर साहब, ये सब तुम्हारा होगा, ये भी तुम्हारा होगा डॉक्टर साहब, सब तुम्हारा होगा ये। देखिए सब कुछ पैसा नहीं होता, आपके बेटे की हालत बहुत ज्यादा सीरियस है, ऊपर वाले से दुआ करो कि वो ठीक हो जाए, ठीक है? डॉक्टर साहब
भैया मुझे बहुत तेज भूख लगी है। करण, आपका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया है। क्या सच कह रहे हो ना तुम? मैं आ रहा हूं। हर मुश्किल हल होगी तेरी, आस जो से लगाई तू, पढ़ लेगा तेरे दुख वो तो बता। भगवान, मैं दौलत के नशे में चूर हो गया था। मैंने इंसान को इंसान नहीं समझा, मैंने भगवान को भगवान नहीं समझा। लेकिन भगवान, तूने मेरे बच्चे को नई जिंदगी देकर मुझे बता दिया है कि इस दुनिया में भगवान से बढ़कर कोई नहीं होता। मुझे माफ कर दे भगवान, मुझे माफ कर दे। माफ कर दे।